बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। चलें जी, आज का व्लॉग स्टार्ट करते हैं। आज इधर बारिश हुई है और मौसम बहुत अच्छा है। ये तो आज बन रही है सैलमन। ये काफ़ी अच्छी है, वाइल्ड कॉट, यानी फार्म रेज्ड नहीं है। ये मसाला लगाने के लिए रेडी है। ये होममेड मसाला, ये लेमन जूस है, तो इसको शैलो फ्राई करेंगे हम। मसाला स्प्रिंकल करेंगे ऊपर। जब तक ये हमारी फ़िश तैयार होती है तब तक हम जाकर बच्चों के लिए आइसक्रीम ले आते हैं, और स्टारबक्स की भी फरमाइश है, वो भी ले लेते हैं। चलते हैं। आइसक्रीम का ऑर्डर दे दिया हमने। थैंक यू। Someone forgot this. Oh no, thank you so No much. problem. I was checking, like maybe it's blocked. There we go. Thank you. Thank you. Okay. Thank you so much. You too. Bye. तो हमारा आज का डिनर रेडी है। ये कद्दू गोश्त, सैमन, शैलो फ्राइड, राइस एंड सैलड। उम्मीद है ये व्लॉग आपको पसंद आया होगा। अपना बहुत सारा ख्याल रखें, दुआओं में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।